अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर उस्मान। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि बलगम या म्यूकस क्या होती है और ये कैसे बलगमी खांसी की वजह बनती है और कैसे हम इसका कलर देखकर पता लगा सकते हैं कि ये बलगम क्यों बन रहा है। और साथ ही मैं आपको एक बताऊंगा नेचुरल होम रेमेडी जो आपकी बलगमी खांसी को और आपके रेशे को बिल्कुल ठीक कर देगी। हमारी बॉडी नेचुरली एक दिन में 1 लीटर म्यूकस या रेशा खुद ही बनाती है। ये हमारी बॉडी का एक डिफेंस सिस्टम है, एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज़्म है जिसे बाहर से मौजूद वायरस और बैक्टीरिया को म्यूकस जिस्म के अंदर दाखिल होने से रोक पाती है और म्यूकस इसको ट्रैप कर लेती है। या कोई डस्ट पार्टिकल अगर हवा से जिस्म में दाखिल हो तो म्यूकस इसे भी रोकती है ताकि वो डस्ट पार्टिकल हमारे सेल तक ना पहुंच सकें। म्यूकस या बलगम का रंग अगर सफ़ेद हो या ट्रांसपेरेंट हो तो ये एलर्जी या किसी बीमारी शुरू होने की निशानी हो सकती है। अगर बलगम का रंग पीला है तो इसका मतलब है फेफड़ों में और सांस की नालियों में इन्फेक्शन है, और अगर बलगम का रंग सब्ज़ है तो इसका मतलब है इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा सीरियस है और ये एक सीवियर किस्म की इन्फेक्शन है। बलगम अगर सुर्ख है या पिंक है तो इसमें खून शामिल होने की निशानी है। ये ज़्यादातर सांस की नाली खुश्क होने की वजह से, या वो लोग जिन्हें टीबी हो या फेफड़ों का कैंसर हो तो उनमें ये इलामात ज़्यादा देखने में आती है। अगर बलगम डार्क ब्राउन या ग्रे कलर की है तो ये एक फंगल इन्फेक्शन की इलामत है। अमूमन ये सिगरेट पीने वाले लोगों में ज़्यादा देखने में आती है और इसकी एक बड़ी वजह बहुत ज़्यादा देर तक डस्ट में रहना भी है। या वो लोग जिन्हें टीबी हो या फेफड़ों का कैंसर हो तो उनमें ये इलामात ज़्यादा देखने में आती है। ज़्यादा बलगम और रेशा आने की सूरत में आप नीम गर्म पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम गर्म पानी आपके बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है। और रात को सोने से पहले अपने कमरे में ह्यूमिडिफायर लगाएं जो हवा के अंदर नमी पैदा कर देता है। रात को सोते वक्त अपने सर के नीचे 2 तकिए रखें ताकि आपकी नाक से रेशा या बलगम आपके हलक में ना गिरे। इसके अलावा नीम गर्म पानी में हल्का सा नमक डालकर उसके गरारे करें, इससे भी काफ़ी ज़्यादा बेहतरी आती है। और इसके लिए आपको स्मोकिंग छोड़ना बहुत ज़रूरी है। बलगमी खांसी को ख़त्म करने के लिए मैं आपको एक ज़बरदस्त नेचुरल होम रेमेडी बताने वाला हूँ। इसके लिए आपको प्याज, अदरक, लीमू और शहद, इसके अलावा आपको 1 गिलास नीम गर्म पानी चाहिए होगा। प्याज एक नेचुरल थिनर है म्यूकस का, ये सोजिश को कम करता है जिसकी वजह से बलगम बहुत ज़्यादा कम बनती है। प्याज के अंदर सल्फ़र होता है और विटामिन सी होता है जो खांसी को बहुत अच्छे से रोकता है। स्पेशली ये वायरल कफ को बहुत अच्छे से ठीक करती है। दूसरे नंबर पर है शहद। इसके अंदर भी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, मतलब ये भी जरासीम को ख़त्म करने की बेहतरीन सलाहियत